सारे मौलवियों को, पूरे शहर के मौलवियों को इकट्ठा किया, आ जाओ। अब सारे उसने बनाया हलवा खूब, पर हमारे हलवा सूजी का थोड़ा ना होता था, और वो बड़ा मज़ेदार पिस्ते बादाम का हलवा होता था। तो बना के उसमें जो है ना उन्होंने खाना शुरू कर दिया, सब ने खाना शुरू किया। अब जितने ने खाने सारे के सारे मर गए, बेहोश हो गए के सारे, वल्लाह वाला बेहोश हुए, मरे। क्या हुआ? मानो में से कोई एक रह गया। अब वो क्या ना, बादशाह ने देखा कि वो रो रहा। अच्छा जी। खाता जा रहा है, रोता जा रहा है, खाता जा रहा है, रोता जा रहा है। बादशाह ने पूछा भाई क्यों रो रहा है? भाई इसलिए डर गया। तो डर नहीं गया, मैं कह रहा हूँ कि मैं भी नहीं रहा तो ये खाएगा कौन?